الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر صدق الله العلي العظيم چلے جو راہ پر اس کی یقیناً پائے وہ منزل یگانہ راہی بنے خاص و عام ہے قرآن تغیرات ہوئے قوم کے صحیفوں میں صحیح ہے تو فقط لا کلام ہے قرآن جیسا کہ ابھی ہمارے ناظم صاحب نے فرمایا کہ میرا یہاں آنا پہلی مرتبہ ہوا ہے میں آپ کے پڑوس کے گاؤں کلاوڑا اور اس کے برابر میں سیتن دونوں مقامات پر آ چکا ہوں ادھر سے کئی مرتبہ گزر ہوا لیکن آج ایک بیٹھے بیٹھائے نہ مجھ سے تاریخ پہلے لی گئی تھی نہ میرا یہاں آنے کا کوئی انتظام تھا کل ٹھیک عصر کے وقت خواجہ افتخار صاحب نے قاری صادق صاحب کی دعوت پر مجھے بلایا اور میں یہاں حاضر ہوا آپ بہت سارے بیانات سن چکے ہیں اور شاید سنتے سنتے اب تھک بھی چکے ہیں اور آپ سوچ رہے ہوں گے کہ کب دعا ہو اور کب گھر جائیں اور کب اگلے سال یہاں جمع ہوں لیکن چند گھڑیاں چند لمحے جو اس وقت بالکل نچوڑ ہے آخری وقت ہے ہم اپنے بچوں کے سروں پر دستار فضیلت باندھیں گے جنہوں نے اس مدرسے میں قرآن پاک حفظ کیا ہے تھوڑی ہی دیر میں ہم یہ اعلان کرنے والے ہیں دنیا والوں تم اپنی حکومت چلاتے رہو تم اپنا نظام سلطنت چلاتے رہو ایم پی ایم ایل اے اپنی دھن میں لگے رہیں وہ لوگ جو فرش پر بیٹھتے ہیں جو چٹائی پر بیٹھتے ہیں جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کو اپنے سینے میں چھپایا ہے انہیں اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ حکومت کا انقلاب کون سا آتا ہے سرخ انقلاب آئے یا سیاہ انقلاب آئے حکومت میں کون آ جائے اور حکومت سے کون چلا جائے ہمیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام اس کے قرآن کی حفاظت کرنا ہے دنیا میں بیٹھے ہوئے قرآن کے دشمنوں سے اسلام دشمن طاقتوں کو یہ پیغام دینا ہے کہ مسلمان غلامی میں رہیں یا حکمرانی میں رہیں وہ غربت میں رہیں یا امیر میں رہیں وہ مالداری میں رہیں یا فقیری میں رہیں ہم قرآن کی حفاظت کرتے رہیں گے میں آج ان باپ کو جن کے یہ بچے ہیں اس ماں کو جس کی یہ اولاد ہے اس بہن کو جس کے یہ بھائی ہے اس بھائی کو جس کے یہ بھائی ہے مبارکباد دینے کے لیے آیا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کل لوگوں کی اصلاح کے لیے اپنا پیغام پہنچانے کے لیے نبیوں کو منتخب کرتا تھا رسولوں کا انتخاب کرتا تھا نبوت کا دروازہ بند ہوا رسالت کا دروازہ بند ہوا آج اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر کسی کے بیٹے کو قرآن کا حافظ چنا ہے اور اسے حافظ بنایا ہے تو رب کعبہ نے خالق کائنات نے اس گھر پہ اپنی رحمت کا پہرا بٹھا دیا ہے اور اس کا انتخاب کیا ہے تو اس کا بیٹا قرآن کی تلاوت ہے یہ کوئی کم بڑا اللہ تبارک و تعالیٰ کا احسان نہیں ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا پیغام ہے
जरा आज से 150 साल पहले की तारीख याद करो और उससे पहले का जमाना याद करो। कल भी अंग्रेज हमारा दुश्मन था और आज भी दुश्मन है। कल भी ईसाइयों से हमारी जंग थी और आज भी उससे हमारी दुश्मनी है। वो हमें दुनिया से मिटा देना चाहता है। वो सात समंदर पार से उस वक्त यहाँ आया था जब हमारी हुक्मरानी थी। दिल्ली में बहादुर शाह सफर हुक्मरान थे, बंगाल में नवाब सिराजुद्दौला दौला थे और मैसूर श्रीरंगापट्टनम में सुल्तान टीपू रहमतुल्ला अलैह थे। उसने यहाँ आकर कब्जा किया और इस्लामी हुकूमत का मुकाबला किया। उस वक्त से लेकर के आज तक, उस जमाने से लेकर के आज तक उससे हमारा मुकाबला चल रहा है। न हमने शकित तस्लीम की है, न हम उससे खौफ ज़दा हैं, न हम उससे डरे हैं। उसे हिंदुस्तान की गलियों में भी हमने शकित दी है और आज अल्लाह तबारक तआला ने मुसलमानों को ये जुर्रत दी है, मुसलमानों को ये हौसला दिया है कि इराक की सरजमीन पर भी उसे शकित दी है और अफगानिस्तान के पहाड़ों और पसारों में भी हमने उसको उसकी औकात बता दी है। और ये बताया है कि अल्लाह तबारक तआला के दीवाने खुदा की ताकत के अलावा किसी ताकत से नहीं डरते। कौन कहता है कि सिलसिला खत्म हुआ? नहीं। जिस तरह उजालों का अंधेरों से टकराव है, जिस तरह झूठ का सच से टकराव है, जिस तरह हक का बातिल से टकराव है, जिस तरह साए का धूप से टकराव है, इसी तरह हमारा, क्योंकि हम अहले हक हैं, हम रूए जमीन पर मुसलमान हैं, हमारे पास है अल्लाह तबारक तआला की सच्ची किताब, हमारे पास है अल्लाह तबारक तआला की असल किताब, हमारे पास है मोहम्मद रसूलुल्लाह का लाया हुआ सच्चा निजाम, दुनिया को सच्चाई बताने वाले हम हैं। लिहाजा हमारा टकराव हमेशा रहेगा। ये जमाना अच्छी तरह समझ ले, हम आज भी दुनिया में बुराइयों से लड़ रहे हैं, आज भी रूए जमीन पर हम दुश्मनों को, कौन दुश्मन? हमारे दुश्मन नहीं, इंसानियत के दुश्मन है, जिन्होंने पूरी दुनिया को शराब में नहरा दिया है। ये कौन है? यहूदों ने सारा ये शराब में डूबी हुई कौम। और हम आज ये ऐलान करते हैं कि शराब हराम है, न हम शराब पीते हैं, न शराब पिलाते हैं, न शराब निचोड़ते हैं, न शराब बेचते हैं, न शराब धोते हैं, न शराब की हम कोई फैक्ट्री लगाते हैं। ये है वो जमीन की मुसलमान कौम। 1,52,00,000,000 मुसलमान पूरी दुनिया में रहते हैं लेकिन शराब को हराम और नजायज शराब देते हैं। एक ठेका बताओ पूरे हिंदुस्तान में जो किसी मुसलमान का हो। मुसलमान न शराब देता है, न शराब बेचता है। अगर घटका हुआ कोई नौजवान रात के अंधेरे में शराब पी भी ले तो दिल में शर्माता है और तौबा करता है। ये जमाने का गलत प्रोपेगेंडा है कि हम दुनिया में सबसे बुरी कौम है। अभी आपके सामने तस्करा आया कि मदरसों को दहशतगर्दी का अड्डा वो करार दे रहे थे और यहां से दहशत पसंदों की बात वो करते थे। पोल खुली, वो हमें दहशत घर क्यों कहते हैं? इसलिए कि वो हमसे दहशत ज्यादा है, वो हमसे दहशत ज्यादा हैं। इन्हें पावर ना मिल जाए, इन्हें कुव्वत ना मिल जाए, इन्हें ताकत ना मिल जाए, इन्हें कौम की हमदर्दी ना मिल जाए। वो जानते हैं कि जिस दिन ये पावर में आ गए, जिस दिन ये ताकत में आ गए तो उस दिन जमीन पर ये अमन का और अदल का निजाम कायम करेंगे। वही निजाम जिसकी तरफ इशारा बारिश वारसी फरमा रहे थे, वही निजाम आदल जो हजरत उमर इब्ने खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला ने नाफिज किया है। वो खौफ ज्यादा इसी बात से तो है कि जिस दिन ये ताकत में आ गए, ये कुरान के पढ़ने वाले, ये कुरान के सुनने वाले, ये कुरान के जानने वाले जब ये ताकत और कुव्वत में आएंगे तो ये ऐलान करेंगे कि आज से इस मुल्क में जिना का कोई अड्डा नहीं चलेगा। चाहे वो बेटी ईसाई की हो, वो बेटी यहूदी की हो, वो बेटी किसी हिंदू की हो, वो किसी सिख की हो, वो किसी आर्य समाज की हो, मुसलमान उसकी आबरू नीलाम नहीं होने देंगे और उसकी आबरू लूटने वाले को फांसी पर चढ़ा देंगे, उस पर कोड़े लगाएंगे और उस पर पत्थर बरसाएंगे और ऐसा निजाम कायम करेंगे कि बिनाकार सड़क से घूमता नहीं फिरेगा, बिनाकार जनधनता हुआ नहीं फिरेगा, बल्कि बिनाकार कोड़ों की जद में होगा या पत्थरों के अंदर दबा होगा।
مجھے نہیں معلوم یہ سیرت کا حصہ ہے یا نہیں. السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما, یہ قرآن کی آیت ہے یا نہیں ہے؟ قرآن ہے کیا ترجمہ اس کا؟ جب چور چوری کرے, جب چور السارق چور والسارقة چورنی, ہو سکتا آپ کے چوٹی کہتے ہو, عورت اگر چوری کرے گی تو چورنی کرائے گی, چوٹی فقط ہوئے دیا ہما, تو ان دونوں کے ہاتھ کاٹو. یہ سیرت ہے یا قرآن نہیں ہے؟ جو قرآن ہے کہ نہیں ہے, صاحب جلسہ کہیں گے کہ اس کو مت سناؤ کیونکہ یہ ہندوستان ہے, اس ہندوستان میں اس آیت کو مت پڑھو, یہ آیت پڑھنا جا کر کے پاکستان میں, یہ آیت پڑھنا بنگلہ دیش میں, یہ آیت پڑھنا سعودی عرب میں, یہ آیت پڑھنا مصر میں, یہ آیت پڑھنا شام میں, ہندوستان میں آیت مت پڑھو. ہندوستان میں وہ آیت پڑھو جس میں لکھا ہو کہ کھانے کے بعد زردہ کھانا بھی سنت ہے. میں پوچھتا ہوں کسی حدیث میں اور کسی قرآن کی آیت میں لکھا ہے کہ کھانے کے بعد میٹھا کھانا سنت ہے؟ یہ جو چاول بنا رہے ہو ڈائٹا ڈال کر, یہ سنت ہے؟ اب ایسے میں ڈھونڈ کے کہاں سے لانا؟ آپ سے تو مطلب کہ یہی ہوگی نا, سوجی چینی ربا اور گھی, اس کے بعد حلوہ. میں نے سیرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں. ساری دنیا ہم سے مطالبہ کرتی ہے کہ قرآن کریم کی انہیں آیات کو نکال دو, تو نکال دیں, قرآن کی آیات کو نکال دیں. تم کیوں مناتے ہو اپنے بچوں کو حافظ؟ کیوں شرماتے ہو؟ کیوں شرما رہے ہیں ہم؟ پوری عیسائی قوم دنیا میں جنگ مسلط کیے ہوئے ہے, اس نے عراق کو تحس نہس کر دیا, اس نے افغانستان کو تباہ و برباد کر دیا, وہ پوری دنیا میں درندوں کی طرح خون پی رہا ہے, کوئی اس سے پوچھنے والا نہیں ہے, وہ جہاں چاہے قتل عام کرے اور محمد رسول اللہ کی اولادیں اسی طرح بیٹھی رہیں. میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں یہ بات شامل ہے, سیرت ہی کا حصہ سنا رہا ہوں. قبیلہ بنو مخزوم کی ایک عورت نے چوری کی, ایک عورت نے چوری کی, جب اس نے چوری کر لی تو یہ قبیلہ اونچی شاخ کا تھا, قبیلہ قریش سے اس کا تعلق تھا. لوگوں نے سوچا کہ بڑی بدنامی ہوگی اگر اس عورت کا ہاتھ کاٹا گیا, کیونکہ رسول اللہ صرف نمازیں پڑھنے نہیں آئے تھے, اسلامی نظام اور سلطنت قائم کرنے کے لیے آئے تھے. صرف نمازیں پڑھنے نہیں, جیسے آج ہم نے سمجھ لیا ہے کہ صرف نماز پڑھ لیجیے اور اس کے بعد کچھ نہیں کرنا, نماز پڑھیے چوری بھی کریے, نماز پڑھیے ڈاکہ دلی بھی کریے, نماز پڑھیے پھولے سے کسی کا قتل بھی کیجیے, کوئی پوچھنے والا بھی نہیں ہے, بچے آپ کو مسلمان کہلائیں گے. ایک نماز پڑھنا ہی مسلمانیت ہمارے درمیان رہ گئی ہے. جب اس عورت نے چوری کی تو قبیلہ بنو مخزوم کے تمام لوگ کھڑے ہو گئے اور کہا کہ اس عورت کا ہاتھ نہیں کٹنے دیں گے, کیونکہ اس نے چوری کی ہے تو ہم سفارش کرائیں. سفارش کے لیے ڈھونڈے گئے, ڈھونڈنے کے لیے کون ہے جو رسول اللہ کے دربار میں سفارش کر سکے, کون ہے جو آپ سے گزارش کر سکے کہ اس عورت کا ہاتھ نہ کاٹا جائے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا چہیتا کون ہے؟ کسی نے کہا حضرت عائشہ سے سفارش کرا لو, کسی نے کہا حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے بیٹے ہیں زید بن حارثہ جو منہ بولے بیٹے ہیں, اور آپ کے جو بیٹے ہیں ان کے بیٹے ہیں اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ. لہذا اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس لوگ گئے کہ آپ کے بہت محبوب ہیں, آپ کے بہت چاہنے والے ہیں, لہذا اسامہ تم سفارش کر دو. اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سفارش کی, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ دکھ سے تمتما اٹھا اور آج اتنا سرخ ہو گیا اور کہا اسامہ
तू कौन है, तू अल्लाह की हद में दखल दे रहा है। अल्लाह ने कुरान की आयत नाज़िल की है, अस्तारिकु वस्तारिकतु फक्तु अयहुमा, चोर जब चोरी करे वो आंख हो तो वो मां हो तो उसके हाथ काटो, फक्तु अयहुमा जज़ाउन बिमा कतबा नकारम मिनल्लाह। ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से सजा है, मैं ये कानून लेकर आया हूँ। अब कानून अबू जहल का नहीं चलेगा, अब कानून उतबा और सेवा का नहीं चलेगा, अब कानून बनु नज़ीर का नहीं चलेगा, अब कानून बनु क़ुरैज़ा का नहीं चलेगा, यहूद नसारा का नहीं चलेगा, अब ऑर्डर और कानून मोहम्मद रसूलुल्लाह का चलेगा। लिहाजा आपने कहा सुनो बनु मखदूम वालों सुनो, अगर ये तो चोरी इस औरत ने की है, फातिमा बिन्त मोहम्मद, अगर मोहम्मद की बेटी मोहम्मद की जिदा का टुकड़ा हजरत फातिमा ने भी ये चोरी की होती, लापता की जगह तो उसका हाथ कटते थे। वैसी आ जाएगा हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वाला निजाम, थोड़ी कचौरियां खाकर ऐसी आ जाएगा, शेर और शायरी करके निजाम ऐसी आ जाएगा उमर इब्ने खत्ताब का। वो निजाम यूं नहीं आया, मक्का छोड़ना पड़ा उन्हें, और हजरत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी के तीर लगा, अमल से थी जख्मी हुई, जमीन पर नीचे गिरी, अमल जाये हुआ। इस तरह नहीं आता, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जख्मी हुए, ओहद में सामने के दो दांत टूटे, मोहम्मद रसूलुल्लाह के चेहरे से खून बहा, हजरत हमजा रज़ियल्लाहु ताला के टुकड़े हुए, 13 टुकड़े पड़े हुए थे, 13 टुकड़े उनके कर दिए गए, कलेजा निकाल लिया गया, कान काट लिए गए, नाक काट करके हार बना लिया गया, 70 सहाबा तड़प रहे हैं खाको खून में, और न जाने कितने जख्मी है। इन जख्मों के बाद, इन कुर्बानियों के बाद पेट पर पत्थर बांधे तो गज़वाए खंदक में जिनको जीता 2.5 साल मक्का मुकर्रमा के अंदर रहे, पेट पर पत्थर बांधकर दरख्तों की छाले खाना पड़ी, पत्ते चबाना पड़े, भूख से बेटों को तरसते हुए देखा, लेकिन इस्लाम के सुसनों से हाथ नहीं मिलाया, उनसे भीख नहीं मांगी, उनकी चाहत से सजदा नहीं किया, उनसे कंप्रोमाइज नहीं किया। इस तमाम इंकलाब के बाद, इन कुर्बानियों के बाद अल्लाह तबारक व तआला उस निजाम को लाया जिसे हम निजाम अदल कहते हैं। आज कल हम उसकी फिक्र ही कहा है, उस पर गुफ्तगू ही कहा है, सोच ही कहा है, ऐसा लगता है जैसे हम मछली हैं, वो जो घेरता निकलता है केचुआ उसकी तलाश में रहते हैं, मछली तलाश में रहती है और जमीन से केचुआ नीचे कहते हैं, उसे घेरता नहीं कहते हैं, वो निकलता है, वो कांटे में पड़ा होता है, मछली उसको जाती है और फंस जाती है, उसके कबाब करे जाते हैं। हमें इसकी तलाश है, कहीं से केचुआ मिले और खाएं, थोड़ी देर के लिए तो जायका मिलेगा, कौन है उसे अपने आप को हटा लेने वाला। एक दिन कुत्ते ने शिकायत की कि साहब हमें कुत्ता कहा जाता है, हमारी इतनी बेइज्जती कि किसी को दलील कहना हो, किसी को ख्वार कहना हो, किसी को लालची कहना हो, किसी को हरीफ कहना हो तो कुत्ता कह दो, वे कुत्ता है। ये उसने शिकायत की शेर से, क्योंकि जंगल में रहता था ये भी, और जंगल का बादशाह शेर होता है। शेर साहब किंग ऑफ दी फॉरेस्ट, जंगल के राजा, हम पर से ये इल्जाम हटा दीजिए, हमें दुनिया कुत्ता कह दी, जिसको देखो कुत्ता कहकर पुकार रहा है, आपको शेर कहा जाता है, आपकी इज्जत की जाती है और जानवरों की भी इज्जत की जाती है। क्या ठीक है, हम अपना जजमेंट सुनाई देते हैं आपको, आज के बाद से कुत्ता नहीं रहेगा, लेकिन तुम्हें इम्तिहान देना पड़ेगा। कहा कौन सा इम्तिहान, कहा तुम्हारे सामने हम गोश्त का टुकड़ा रख देते हैं, सुबह से लेकर जरा दोपहर तक सफर करना पड़ेगा, अगर तुमने उसे नहीं खाया तो हम आज से ये पाबंदी लगा देंगे कि कोई तुम्हें कुत्ता नहीं कहे, लिहाजा इम्तिहान दो, उसके बाद फैसला हो जाएगा। अब गोश्त का टुकड़ा सामने रखा हुआ है, कुत्ते साहब बैठे हुए हैं, बार बार मुंह में राल आ रही है, पानी टपक रहा है, एक तरफ सोचते हैं कि खा लूं, लेकिन कहा फिर लोग कुत्ता कहेंगे, फिर दिल में आया कि छोड़ो नहीं खाए, थोड़ी देर इंतजार किया, 15 मिनट के बाद कहने जा रहे कहने दो जमाने को कुत्ता गोश्त खाओ मजा आएगा। दुनिया से भीख मांग रहे हैं वादिल की, कल तक जो लोग दुनिया के करते थे फैसले,
मैं कर रहा हूं आज वही कारवा तलाश, हाशिम जिसे दिए हैं समंदर में रास्ते। जब मैं 17 साल के नौजवान को देखता हूँ तो दिल भराता है और उससे गुफ्तगू करने दिल चाहता है। तू भी 17 साल का नौजवान है, मोहम्मद बिन कासिम भी 17 साल का नौजवान था जो कूफा से चल कर आया, सिंध की सरजमीन पर आया और कैद में बंद अपनी बहनों को छुड़ा कर ले गया, कैद में बंद अपनी माओ को आजाद करा कर ले गया। तारीख उस पर नाश करती है, जमाना उस पर फख्र करता है, जन्नत की हुरों ने उसे सलामियां पेश की होंगी और आज का 17 साल का नौजवान तू कहाँ है, तू किधर गया है? कल तू जमाने को फतह करता था, तेज चर्चे आसमानों पर हुआ करते थे, कभी ऐ नौजवान मुस्लिम तदब्बुर भी किया तूने, वो क्या दर्शन था जिसका तू है टूटा हुआ सारा? कभी तो अफ्रीका की सरजमीन पर खड़े होकर ये कहता है इस्लाम कबूल कर लो, अमन शांति में आ जाओगे। कभी तू रोम में खड़ा हुआ है और अल्लाह अकबर की सलाह लगा रहा है, कभी तू स्पेन में खड़ा हुआ है और मस्जिद कुतुबा की तामीर कर रहा है। और हमारी सूरत हाल ये है कि पूरी दुनिया में कैद में बंद मजलूम मुसलमान बेटियां और बहने आवाज दे रही है कोई हमें आजादी दिलाने वाला? है कोई हमारे नंगे जिस्मों पर कपड़े डाल देने वाला? है कोई हमें यहूदी नसारा के चुंगल से आजाद करा देने वाला? हाँ नबी, किसी ने सुना था तो आपको, नबी ने जहाँ कहा कि नमाज पढ़ो तो नमाज पढ़ी जाएगी, नबी ने ये भी तो कहा है फुक्कुल आनी, कैदियों को आजाद कराओ। आजाद कौन करे, कौन आजाद करे? रसूलुल्लाह के सहाबा रज़ा अल्लाह अलैहि अजमईन एक तरफ मस्जिद नबवी में नमाज अदा करते हैं, दूसरी तरफ ज़कात देते हैं, तीसरी तरफ रोजे रखते हैं, चौथी तरफ हज का ऐलान करते हैं और हज के ऐलान के साथ 9 हिजरी में वो इस बात की परवाह नहीं करते कि जमाना कितना ताकतवर है, आलात कितने ताकतवर है। हमारी ईमानी कमजोरी का ये आलम है कि हमें हर वक्त खौफ और हिरास बताती है, मौत अपने वक्त पर आएगी, जिंदगी की सांसें जब तक पूरी नहीं हो जाती कोई किसी को मार नहीं सकता है, और जिस दिन सांसें पूरी हो जाएंगी दुनिया की सारी ताकतें उसे जिंदगी नहीं दिला सकती है। हर एक मरीज पूरी जिंदगी मैदान जंग के अंदर रहे, कोई चीज ना मार सका, कोई सलाह पसंद ना कर सकी, कोई बच्चा उनके निर्जन जीने में पहुंच कर उनका खून बाहर नहीं निकाल सका। जब मौत आई बिस्तर से मौत आई, मैदान में मौत नहीं आई, और जब मौत आई अबू बैदा ने जवाब दी तो मैदान जंग में तलवार से नहीं बल्कि प्लेट फैला, ताऊ फैला, बीमारियां फैली, बीमारी ने ज्यादा। हमारा ईमान इतना मजबूत हो कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरह आपका दरिया सामने हो, जिब्राइल मौके पर खड़े हो और कैसे हो इब्राहिम, अगर मदद की जरूरत हो तो मैं हाजिर हूँ, मीकाईल खड़े हो अगर मदद चाहिए तो बारिश का इंतजाम ले ले, सुपुर्द अल्लाह ने फरमाया है मैं अल्लाह का खादिम और उसका बंदा हूँ, लिहाजा तुम कहो तो बारिश बरसा दूँ। हवाओं का फरिश्ता आकर कहता है अगर कहो तो इस आग को उड़ा कर इनकी बस्तियों में ले जाऊँ, फरिश्ते सब वक्त खड़े हुए हैं, ऐ इब्राहिम बता तू अल्लाह का खलील है, हमने तुझे देखा है कि तूने किस तरह अल्लाह की सदा लगाई है, तूने बाप से दुश्मनी मोड़ ली है, तूने अपनी कौम और खानदान से बगावत मोड़ ली है। इब्राहिम समझ रहे हैं कि तेरा इम्तिहान है, अगर तूने जमीन से मदद ली तो रब कहेगा ऐ खलील तूने मुझे क्यों फरामोश कर दिया, तूने जमीन को क्यों पुकारा? हज़रत इब्राहिम ने कहा इन्ना सलाती व नुसुकी व मह्याया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, मैंने जो नमाजें पढ़ी है वो अल्लाह के लिए पढ़ी है, मैंने जो कुर्बानी दी है वो अल्लाह के लिए दी है, मैंने जो अपने बाप को छोड़ा है अल्लाह के लिए छोड़ा है, मेरी जिंदगी अल्लाह के लिए है, मेरी मौत अल्लाह तबारक व तआला के लिए है, अगर वो जिराना चाहता है तो जिंदा रहूंगा और अगर मर मारना चाहता है तो आज इस आग में जल के फना हो जाऊंगा, फना नहीं बल्कि मुझे बका मिल जाएगी। अल्लाह तबारक व तआला ने जमीन को हुक्म नहीं दिया कि तुम मेरे इब्राहिम की मदद करो, अल्लाह ने इब्राहिम को हुक्म नहीं दिया कि मेरे इब्राहिम की मदद करो, फरिश्तों को हुक्म नहीं दिया कि मेरे इब्राहिम की मदद करो, जब इब्राहिम ने कहा मैं तो अल्लाह के फैसलों पर राजी हूँ, लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला ने बराह रात आग को हुक्म दिया है आग मेरा खलील तुझ में आ रहा है, मुझे दुनिया की जन्नत बन जाए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम बाप देखकर अपने बेटे को मीना की तरफ ले गए, गले पर छुरी रख दी,
और बेटे ने कहा बजान छुरी चलाइए, मैं कत्ल होने को तैयार हूँ, इसलिए कि जिस्म अल्लाह का है, लहू का कतरा अल्लाह तबारक तआला का है, ये सांसें अल्लाह तबारक तआला की है, मैं खुश नसीब हूँ कि अल्लाह मुझे कबूल करा रहा है। तुम अपने बेटे की कुर्बानियां दे रहे हो, रब के नाम पर तो एक कुर्बानी नहीं, सौ सौ कुर्बानियां हम जिंदगी की दे सकते हैं। अरे हम तो इंसान है, रिवायात में आता है आखिरी हज में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 100 ऊँटों की कुर्बानी की, जिसमें 63 ऊँट आपने अपने हाथों से ज़िबह किए। रिवायात में लिखा है कि जब आप एक ऊँट को ज़िबह करते तो दूसरा खड़ा हो जाता कि पहले मुझे ज़िबह कीजिए, ये अभी लाइन में होता कि तीसरा उसे धकेल कर कहता कि मुझे ज़िबह कर दीजिए। तेरे हाथों से कुर्बान होने का डर किसके हाथ में हो सकता है? हम खुश नसीब है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह के हाथों कुर्बान हो रहे हैं। आपका हज है, अल्लाह ताला कबूल कर रहा है। जानवरों को ये क्यों था कि खुदा के नाम पर खड़ा हो जाए? जब मोहब्बत होती है तो मोहब्बत यही बताती है। लैला को मजनू से मोहब्बत थी, मजनू को लैला से मोहब्बत थी, तो लैला की सिस्टा मजनू के साथ क्या है? मजनू जान देता है लैला के लिए, लैला जान देती है मजनू के लिए। मजनू लिखता है लैला का नाम जमीन पर, जमीन को सजदे करता है, लैला के शहर की दीवारों को चूमता है, लैला के शहर के कुत्तों को मुबारकबादियां पेश करता है। एक आग से मोहब्बत हुई आग, और उसने जमाने में अपना नाम रोशन कर दिया। अल्लाह ये कहता है कि तुम अपने मौला से मोहब्बत करो, ऐसी मोहब्बत कि लैला और मजनू की मोहब्बत उसके सामने चल, उसी मोहब्बत में तो कमी आ गई। नोटों की गड्डियों से मोहब्बत, नोटों की गड्डियों से मोहब्बत कि टूट ना जाए। अगर ज़कात निकालनी 2.5% तो 1,00,000 में 97,500 आ जाए, बंडल टूट गया। मोहब्बत संगीत और गाने से, उनसे कहो कि मोबाइल में ये संगीत मत लगाओ, कोई और चीज लगा लो। सरे मौलाना साहब तुम्हें तो भी पता क्या है कि संगीत में कितना कितना स्वाद है, कितना मजा है। तुमने हीरोइनें देखी कहाँ है? हमने हीरोइनें देखी हैं। तुम तो मदरसों की कैद में रहे हो, लिहाजा हम जानते हैं कि फिरौन की अदाकारी में क्या अदाएं हैं। जानते आप ही नहीं, उलमा भी जानते हैं और वो भी जानते हैं सब कुछ। लेकिन थोड़े दिनों के लिए हमने आंखों को बंद किया है। हमने इसलिए बंद किया है कि अल्लाह तबारक वताला हमें कुत्ता न कह दे, कि तुम सब्र न कर सके। अल्लाह तबारक वताला हमें अपना वफादार कहे, ताकि कल जब हमारी मौत का वक्त आए और जब हम दुनिया छोड़ रहे हों तो जन्नत की हूर आकर हमें जन्नत के सागर पिलाए, जन्नत के जाम पिलाए, वो आके अपनी ओढ़नी से अपना आंचल हमारे सर पे रखे और हमें चुटकी देकर ये कहे, रो मत घबराओ मत, अगर तुमने दुनिया की बीवी को छोड़ा है तो वो कितनी मरतबा तुमसे बेवफाई कर चुकी है, कितनी मरतबा तुमसे टूट के लिए रूठ चुकी है, कितनी मरतबा वो अपने माँ बाप की बुनियाद पर तुमसे रूठ के जा चुकी है। हम जन्नत की वो हो रहे हैं कि हम तुम्हें अपनी आगोश में रखेंगे, तुम्हें गाना सुनना है तो लता मंगेशकर का नहीं जन्नत की हूर का गाना सुनो। हम तुम्हें सुनाएंगे गाना, ऐसा गाना जिसकी आवाज से दिल पिघल जाएंगे, ऐसी सुरीली आवाज जिसने सुनी नहीं होगी। हम उस जन्नत की हूर की तलब में इस तरह नहीं जाते, उस हूर की तलब में हम सिनेमा हॉल का रुख नहीं करते, उस हूर की तलब में हम म्यूजिक को साफ नहीं सुनते, इसलिए कि थोड़े दिनों के अब के बाद जन्नत की नियमत में हमें मिलना। हमारा दूसरों का यही फर्ज है कि दुनिया को कैद खाना समझ कर जियो तो कैदी है। जिस दिन गेट खुलेगा सीधी एंट्री जन्नत में। मेरे दोस्तों और अजीजों, चूंकि वक्त बहुत हो गया और शायद आज के हालात और आपकी ये बस्ती इस बात के लायक ही नहीं कि आपको हजरत सुमैया का वाकया सुना दिया जाए, चूंकि आप हजरात बड़े सीधे साधे भोले भाले हैं। लेकिन अजीजों, सहाबा का नाम लेने वालों, सहाबा के सामने नजरें मिलाने की जुरत तो कर लेना। मक्का में चारों तरफ अबू जहल की ताकत और कुव्वत थी। एक बूढ़ी सुमैया है, 70 या 71 साल की उम्र है। अबू जहल आकर धमकी देता है
और कहता है कि सुमैया ईमान छोड़ दे और या तुझे अपनी जान गंवानी पड़ेगी, और दोनों में से कौन सी तुझे चाहिए, ईमान चाहिए या तुझे जिंदगी चाहिए? तो हजरत सुमैया कहती है मुझे जिंदगी नहीं चाहिए, ईमान पर सैकड़ों जिंदगियां कुर्बान, ईमान पर हजारों जिंदगियां कुर्बान। अबू जहल ने एक पैर इधर घोड़े में बांधा और दूसरा पैर उधर घोड़े में बांधा और सबकी नजरों के सामने घोड़े को इधर दौड़ा दिया। हजरत सुमैया के दो टुकड़े इसी जमीन पर हुए, लेकिन इन दो टुकड़ों ने अबू जहल की ताकत को चकनाचूर कर दिया और चकनाचूर करके ये कहा कि जुल्म की बुनियाद पर, कुव्वत और ताकत की बुनियाद पर इस्लाम का काफिला रुक नहीं जाएगा। इस सितम को देखकर मुसलमान मुस्तक नहीं होंगे, इस्लाम पर कायम रहेंगे। उसके बाद देखते ही देखते मक्का में इस्लाम फैला, मदीना में इस्लाम फैला और जज़ीरे अरब में इस्लाम फैला और आज कितनी सदी में हम दाखिल हो गए हैं। अल्लाह तबारक व तआला का फजल है कि इस्लाम की किरणें पूरी दुनिया में जगमगा रही हैं। जुल्म और सितम से इस्लाम के काफिले नहीं मिलते। मैं जब आया था तो उस वक्त ये गुफ्तगू हो रही थी कि मोमिन शहादत की तमन्ना में रहता है, लेकिन अब शहादत की वो तमन्ना नहीं कर सकता, क्योंकि वो चाहता है उसे जिंदगी दुनिया में हजार साल मिल जाए। ये शान, ये कैफियत यहूदियों की थी, ये खुदा के वादियों की थी। वो चाहते उनमें से हर एक चाहता है कि उसे 1000 साल की उम्र मिल जाए। अब वो कैफियत हमारी हो गई है, बूढ़ा भी चाहता है मौत ना आए, जवान चाहता है कि न मर जाऊं, क्योंकि आखिरत का यकीन नहीं है। हालांकि इस दुनिया को छोड़कर वही कैफियत है जो माँ के पेट में बच्चे की कैफियत होती है, वो भी उस संग घर को, उन तीन झिल्लियों को छोड़ के नहीं आना चाहता। और जब बाप इस दुनिया में आता है तो रोता है, चिल्लाता है कि अंधेरों से उजालों में कहाँ आ गया, अंधेरों से उजालों में आ गया, मैं तंग दुनिया से इतनी वसी और अरीज दुनिया में आ गया, ऐस मुझे क्या कहा आ गया। हालांकि माँ के पेट में वो कैद था, वहां वो गंदा खून उसके जिस्म के अंदर जा रहा था, वहां से रोशनी देखने को मिल नहीं रही थी, लेकिन दुनिया में आके दिल बिलाता है, चीखता है, चिल्लाता है, आरे में कहा गया। यही हाल इंसान का है, वो दुनिया को छोड़कर जाना नहीं चाहता। हालांकि जन्नत की दुनिया के मुकाबले में कितनी खूबसूरत और कितनी हसीन और जमील है जन्नत के, क्या कहते हैं जन्नत कितनी उमदा है। अल्लाह तबारक व तआला वो हमें नसीब फरमाए, वो हमें यकीन अता फरमाए और दुनिया को आसानी से छोड़कर जाने के लिए तैयार रहो। एक हिंदुस्तान का आदमी अमरीका जाने के लिए बेकरार रहता है कि वहां तरक्की है, सऊदी अरब जाने के लिए बेकरार रहता है, वहां माल ज्यादा है, वहां जनरेटर चल रहे हैं, वहां रोशनियां हैं। ऐ अजीजो, ऐ मुसलमानों, मुसलमान के सामने आखिरत हो, अगर पैगाम आ जाए आखिरत की तरफ जाने का तो शॉर्टकट रास्ते से जन्नत में चला। ऐ साथियों, ये मदारी आज की गनीमत है, जो कर रहे हो इसी पे इक्तफा मत कर रहे, हौसलों के साथ ईमान से पाया रहना है। इन लदीन कालू रब्बुन अल्लाह, जिन्होंने कहा कि हमारा रब अल्लाह है, कहना काफी नहीं है, सुम इस्तकामू, उस पर कायम रहे, उस पर साबित कदम रहे। अल्लाह आजमाए, किसी को कैसा आजमाए हम नहीं कह सकते, हमने थोड़ी तमन्ना की थी, लेकिन अहले इराक पर आजमाइश आई तो फिर अतो क्या वो भाग जाते, क्या वो परेशान हो जाते? कैसे कैसे हुक्मरान थे कि जो कैद कर दिए गए और कूली पर उनको लाया गया, कहां तो उनकी हुक्मरानी थी और कहां ये हाल था, लेकिन उस मौके पर भी उन्होंने ये पैगाम दिया, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला जब तक जिंदा रहेगा जिंदगी ईमान पर रहेगी, जब मौत आएगी तो ईमान पर आएगी। दुआ किया कीजिए, अल्लाहुम्मा अहयिनी, अल्लाहुम्मा अहयिनी सईदा, अल्लाह हमें शहादत की जिंदगी नसीब फरमा, वह अमितनी शहीदा, और हमें शहादत की जिंदगी नसीब फरमा। एक बात कहकर अपनी बात खत्म कर रहा हूँ। हजरत माना मुफ्ती सईद साहब ने ये बात एक जलसे में सुनाई थी जो दारुल देवबंद के शेख हदीस हैं, और क्या जिंदाबाद की उनकी, काश उससे लोग अमल कर लेते। हजरत ने फरमाया कि हिंदुस्तान में जमाना शासन 47 में फसाद था, अलीगढ़ में एक प्रोफेसर साहब थे, जब उन्होंने देखा कि हालात खराब हैं तो उनकी दाढ़ी थी, उन्होंने दाढ़ी बढ़ा ली और कहा कि कैसा दाढ़ी को देखे कहीं कोई मुझे पसंद न करे। अब जब मेरी दाढ़ी नहीं होगी
تو میں پہچانا نہیں جاؤں گا, لہذا میں رات کے اندھیرے میں مارا بھی نہیں جاؤں گا, زندگی میری بچ جائے گی, اس لیے میں نے داڑھی نہیں لگائی. وہی رکشہ والا تھا جو رات میں رکشہ چلاتا تھا, راتوں کو پیسے سواری اسٹیشن سے لاتا تھا, اس کے داڑھی نہ تھی, اس نے داڑھی رکھی. لوگوں نے پوچھا کہ یہ وقت بڑا خطرناک ہے, اس وقت تم نے داڑھی کیوں رکھ لی, یہ تو رکھنے کا وقت نہیں تھا. رکشہ والے کا جواب سنو, اس کا ایمان میں ڈوبا ہوا اور عشق میں رکھا ہوا جواب تھا. اس نے کہا حالات خراب ہیں, میں رات میں رکشہ چلاتا ہوں, اگر مجھے کسی نے مارا تو کم سے کم داڑھی دیکھ کر مجھے کوئی مارے تو میری شہادت ہوگی, مجھے مسلمان سمجھ کر قتل کیا جائے تو میں سیدھا جنت میں جاؤں گا, اور اگر میں نہ موت لکھی ہے تو موت آ جائے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عطا فرمائے. واہ, الحمدللہ رب العالمین.